ट्रेनों के जनरल डिब्बों में यात्रा के लिए अब रिजर्वेशन कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रेलवे ने सभी ट्रेनों में जनरल डिब्बों की पूर्ण बहाली कर दी है। इससे यात्री अब सीधे जनरल टिकट लेकर ट्रेन में सवार हो सकेंगे। हालांकि जिन्होंने पहले रिजर्वेशन करा लिया है उनके लिए सीट आरक्षित रहेगी। वॉशो के लिए खुशखबर, जिस तरीके से कोरोना काल में रिजर्वेशन सिर्फ चल रहा था और जनरल डिब्बे सारे बंद हो चुके थे, लेकिन आज रेलवे मंत्रालय ने ये कंफर्म किया है कि अब वो जनरल डिब्बे फिर से स्टार्ट करेंगे। अभी जो यात्रियों को तत्काल टिकट निकालना पड़ता था, अगर कुछ इमरजेंसी आ जाती थी, उन्हें कहीं अपने घर जाना पड़ता था, गाँव जाना पड़ता था, उनको सिर्फ तत्काल टिकट ही एक ऑप्शन मिलता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब जनरल डिब्बे भी खुलेंगे और रिजर्वेशन भी रहेंगे। मैं विशाल जैसा, मेट्रो सिटी समाचार, मुंबई।